फ्लड फ्लड फ्लड, सैलाब सैलाब सैलाब, हर तरफ मुल्तान और मुजफ्फरगढ़ में धूम मच गई। ये लीजिए बारिश का मौसम। फिर हमने सोचा चलो भाई बाइक निकालते हैं और हम देखते हैं क्या सूरत हाल है दराय चिनाब मुल्तान की। जब हम उधर गए तो मेरी आंखें फाड़ फाड़ के मैं देख रहा था भाई सब ये क्या हो गया, और मैं हैरान परेशान था। बहुत सारे लोग आए होते और बहुत सारा रश था। इस वक्त मेरे दोस्त सोच रहे थे मैं क्या करूँ। एक दोस्त ने कहा चलो भाई मेरी वीडियो बना दो। भाई साहब मैं वीडियो तो बना लूँ लेकिन मैं मदद तो नहीं कर सकता किसी की। दूसरे ने कहा नहीं नहीं मेरी वीडियो बनाओ, मैं रह गया हूँ। जब मैंने इनकी वीडियो बनाई फिर मैंने देखा भाई साहब इतना प्रेशर पानी का, इतना तेज़ प्रेशर, और मुझे देख के डर लग गया। तो मैंने कहा भाई साहब आज तो मुजफ्फरगढ़ नहीं बचता। बर खैर अल्लाह से दुआ है कि हम इंशाल्लाह ईमान में रख अल्लाह हम सबको ठीक है, आमीन। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर दो, और मैंने अल्लाह से यही दुआ की।